दोस्तों मैं अभी जहाँ पे काम कर रहा हूँ वहाँ पे कुछ आइटम कम पड़ गया है और एक बार दिखाते हैं CPVC फिटिंग कैसे करते हैं। ठीक है, तो अभी ये वाली जो है ये हमारी मोटर की ये वाली टंकी की है। ठीक है, अब ये 2 पॉइंट है, ये गीजर के हैं। अब गीजर का जो पॉइंट आएगा इसके लिए एक सॉकेट कम पड़ गया 2। ठीक है, 2 सॉकेट जब कम पड़े हैं तो उसको हम किस तरीके से साइड करेंगे, एक ही सॉकेट भी नहीं लगेंगे अब। ठीक है, वो वीडियो एंड तक देखना। मतलब कि 2 सॉकेट कम पड़ रहे थे, उसी जगह पे हम पाइप भी पूरा हो जाएगा और काम भी हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हमारी प्लम्बर की फिटिंग हो चुकी है। बाकी किचन में दिखाते हैं किस तरीके से हमने किया है, और अगर हम भी फंसते हैं कहीं पे तो इसी तरीके से हम भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वाली जो गीजर की टोंटी आ रही है देखो नीचे, एक दिया है टंकी से और दूसरा दिया है मैंने इसका गीजर से। ठीक है, तो इसमें क्या है, ये है हाफ साइड जिसे कहते हैं। ये यहाँ पे मेरा सॉकेट की कमी पड़ रही थी, 2 सॉकेट लग रहे थे। और ऐसी वीडियो देखने के लिए मुझे फॉलो करें और लाइक भी करते रहें, जिससे कि अगली वीडियो आपके लिए मिस नहीं होगी। अगर आप कहीं पे भी फंसोगे तो निकल सकते हो।